आईआरसीटीसी ने हटा दिया ड्रॉप डाउन से नो फूड का ऑप्शन। हेलो दोस्तों, आज है डे 9 और हम सफर कर रहे हैं दुरंतो एक्सप्रेस में दिल्ली से हावड़ा। चलिए चलते हैं आईआरसीटीसी के वेबसाइट पर। यहाँ पे वेबसाइट पर आप देखेंगे कि ड्रॉप डाउन में कोई भी सीधा नो फूड का ऑप्शन नहीं है। अगर आपको खाना नहीं चाहिए तो थोड़ा नीचे जाकर आई डोंट वांट फूड एंड बेवरेज पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे एक पॉपअप आएगा, उसको ओके करके आप आसानी से आगे बढ़ सकते हैं। और ध्यान रखिए, अगर आप चेकबॉक्स क्लिक करना भूल गए तो आपका टिकट का किराया बढ़ जाएगा।